बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है। ये वैक्यूम क्लीनर ऑन नहीं हो रहा है, तो इसकी वायर लगा के देखते हैं। स्विच लगा कर देख लेते हैं इसको। नहीं, बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा, तो इसको खोल के देखते हैं इसको। यहाँ इसके स्क्रू है। और इसको ऊपर उठा लेंगे इस तरह। इसकी वायर भी चेक कर लेते हैं। इसको यहाँ से उठा के स्विच के साथ कंटिन्यूटी मीटर से एक वायर यहाँ लगाएंगे और एक ये नीचे इसके ये जो पॉइंट है यहाँ पे एक वायर में आ रहा है करंट और एक में नहीं, यानी कंटिन्यूटी एक में बता रहा है, दूसरे में नहीं बता रहा। तो इसको खोल के देख लेते हैं। वायर उतार लेंगे इसकी। हाँ जी, तो हमने चेक किया था, यहाँ एक वायर में वो जो कंटिन्यूटी बता रहा था और एक में नहीं। तो अभी इसको खोल के देखेंगे। यहाँ से ये स्क्रू खोलेंगे इसका। ऊपर उठाएंगे और इसको भी खोल लेंगे। ये इस तरह नीचे आ जाएगा। इसको ऊपर से खोल के और यहाँ ये 3 स्क्रू हैं, इनको खोल लेंगे। तो इस तरह ये खुल जाएगी। और ये देखें, इसकी एक वायर निकली हुई है यहाँ से, ये वाली यहाँ से निकली हुई है वायर इसकी। ये देखें लूज़ है। इसको लगाएंगे टाइट करके पिन को ज़रा, ताकि दोबारा ना निकले। और दोबारा इसको इसी तरह फिर फिट करेंगे।
यहाँ मैंने पेंसिल से निशान लगा लिया था। आप भी खोलें तो पेंसिल से निशान लगा लें ताकि फिट करने में आसानी हो। अभी इसके जो स्क्रू लगा देंगे। तो अभी इसकी कंटिन्यूटी चेक कर लेते हैं। अभी ठीक है। इसको फिट करेंगे पहले ऊपर। ये मैंने बांध दी थी इधर वायर ताकि ये खुल जाता है तो बाद में इसको जो इसकी फिटिंग है मुश्किल हो जाती है। तो इस तरह वायर बांध दें ताकि अभी इसकी फिटिंग करेंगे। तो इसको लगाने से पहले हम इसको टाइट करेंगे इस तरह ज़रा। ये इसका स्प्रिंग है उसको इस तरह टाइट करते जाएंगे, इस तरह घुमाते जाएंगे। जब ये थोड़ा सा टाइट हो यहाँ से पकड़ के रखना है इस तरह और इसको फिट कर देना है। और इसका जो ये स्क्रू है लगा के इसको फिट कर देना है। देखें अब जब ब्रेक हटाएंगे तो पीछे जाएगा ये खुद ब खुद इस तरह। इसको ऑन करके देख लेते हैं स्विच लगाकर। बिस्मिल्लाह।